मॉर्निंग दोस्तों, वेलकम टू इनक्रेडिबल आईक्यू। आप सबों का इनक्रेडिबल आईक्यू में एक बार फिर से स्वागत है। कल के टॉपिक में हमने एवरेज के क्वेश्चन कुछ डील किए थे, कुछ क्वेश्चन देखे थे। तो एवरेज के क्वेश्चन में पहले टाइप के क्वेश्चन जो पूछे जाते हैं हमने देखा था कल। आज उसी सीरीज में, उसी चैप्टर में आगे की तरफ मूव करते हैं और अगला टाइप क्वेश्चन टाइप 2 का क्वेश्चन देखते हैं एवरेज का। और इसी तरह आगे दिन प्रतिदिन क्वेश्चन जो है लेवल थोड़ा सा टफ होते जाएगा। और तो देखते हैं एवरेज का टाइप 2। इसका देखते हैं टाइप 2। देखिए, एवरेज ऐसा एक चैप्टर है जिसका इम्पोर्टेंस हर चैप्टर में है, चाहे वो एलिगेशन हो, प्रॉफिट लॉस हो, CISI हो। हर चैप्टर में इसका जो है प्रयोग है। कहीं ना कहीं इससे कनेक्शन है हर चैप्टर का औसत का। औसत एक ऐसा चैप्टर है कि हर चैप्टर में इसका कहीं ना कहीं एक महत्वपूर्ण योगदान है। तो इसका अगर कंसेप्ट क्लियर रहेगा तो आगे के जो चैप्टर मिलेंगे वो आसानी से सॉल्व हो जाएंगे। एवरेज में क्वेश्चन ज्यादा क्वेश्चन नहीं करना है, ज्यादा बस सोचना है। थोड़ा सा सोचिएगा, ऑटोमेटिक क्वेश्चन जो है इरिगेशन का हल हो जाएगा। देखते हैं आगे। एवरेज का पहला क्वेश्चन है, एक टीवी कारखाना में किसी महीने में औसत महीने में प्रथम 25 दिन में किसी महीने में प्रथम 25 दिन में प्रथम 25 दिन में प्रतिदिन औसत 60 पीस टीवी सेट उत्पादित होता है। टीवी सेट उत्पादित होता है। आगे बोल रहा है कुछ कर्मचारियों के अस्वस्थ होने के कारण बाकी 5 दिन में प्रतिदिन 58 टीवी सेट का उत्पादन होता है। तो पूछ रहा है हमसे अंतिम 5 दिनों का औसत उत्पादन, 5 दिनों का औसत उत्पादन क्या था। दोस्तों, इस क्वेश्चन में ही, इस क्वेश्चन का आंसर भी छुपा हुआ है। कलम नहीं लगानी है, बस थोड़ा सा सोचनी है।
कि कोई एक कारखाना है जो टीवी सेट का उत्पादन करता है, टीवी सेट मैन्युफैक्चर करता है, बनाता है। तो शुरुआत के जो प्रथम महीना के जो शुरू का 25 दिन है उसमें पर डे 60 पीस टीवी वो बनाता है, 25 दिन तक लगातार। 25 दिन के बाद क्या होता है कि कुछ कर्मचारी जो हैं अस्वस्थ हो जाते हैं, बीमार हो जाते हैं, जिसके कारण मंथ के अंतिम बचे 5 दिनों में 58 टीवी सेट उत्पादित हो पाते हैं। तो पूछ रहा है कि अंतिम 5 दिन का टीवी सेट का औसत उत्पादन कितना था। एक तो इसको बाय प्रोसेस भी बना सकते हैं, दूसरा इसको बस थोड़ा सा देख के सोच के बना सकते हैं। मान लीजिए कि अगर 25 दिन, शुरू का 25 दिन का यह था, 25 दिन का कुल उत्पादन, 25 दिन में जो है कुल उत्पादन हुआ था कितना, 25 मल्टीप्लाई बाई 60 यानी कि 1500 टीवी सेट उत्पादित हुए थे, टीवी सेट उत्पादित हुए थे। अब 5 दिन में, तो अंतिम 5 दिन में देखिए, अंतिम 5 दिन में कुल उत्पादन, अंतिम 5 दिन में कुल उत्पादन 5 मल्टीप्लाई बाई 58 यानी कि 290 टीवी सेट उत्पादन हुए। तो हम पूछ रहा है कि अंतिम 5 दिन यानी कि अंतिम 5 दिनों में पर डे 58 टीवी सेट उत्पादित हो रहा है। तो बाय प्रोसेस निकालना है, तो निकालिए इसको। औसत अंतिम 5 दिन में उत्पादित औसत टीवी सेट इक्वल टू हो जाएगा, ये दोनों ऐड, तो 1790 और बटा कितना दिन, 30 दिन, 30 दिन बटा 30, तो यहां से इसको डिवाइड कर देंगे, जो आएगा आपका क्या हो जाएगा, पूरा का हो जाएगा, ठीक। लेकिन हमें क्या चाहिए, अंतिम, सिर्फ और सिर्फ अंतिम 5 दिनों का। तो ये निकलेगा पूरा का, तो अंतिम 5 दिनों का हो जाएगा। अंतिम में कितना है टोटल, 290 और 5 दिन की संख्या काटेंगे तो ये हो जाएगा 58 टीवी सेट, 58 टीवी सेट औसत हो जाएगा। दूसरी चीज इसमें समझने वाली ये बात है कि 25 दिनों का तो मुझे प्रतिदिन के रूप से पता है औसत 60 पर डे हो रहा है, तो 25 दिन तक उसका औसत में कोई छेड़छाड़ नहीं हो रहा है। अंतिम 5 दिन में छेड़छाड़ क्या हो रहा है, कुछ लोग बीमार हो जा रहे हैं, तो 58 टीवी सेट ही उत्पादित बनाए जा रहे हैं। तो हमें चाहिए अंतिम 5 दिनों का, अंतिम 5 दिनों का पर डे है कितना, एक दिन का 28, तो फिर अगला दिन 28, अगला दिन सॉरी एक दिन 58, फिर अगला दिन 58, ऐसे करके अंतिम 5 दिनों तक 58 टीवी पर डे बने। मतलब पर डे सेम ही है, मतलब क्या कि जो अंतिम 5 दिनों का औसत है 58 ही आपका आंसर हो जाएगा, क्योंकि उसकी जो संख्या है घट बढ़ नहीं रहा है, सेम संख्या में उत्पादित हो रहा है अंतिम 5 दिन, और मुझे अंतिम 5 दिन का ही पूछ रहा है। फिर आपका आंसर हो जाएगा 58 टीवी सेट, और बाय प्रोसेस हो जाएगा आपको ऐसे, जैसे आपको अच्छा लगे उसे बनाइए। आगे देखते हैं। इसी में अगला क्वेश्चन देखते हैं।
तीन वार्षिक परीक्षाओं में से जिसमें प्रत्येक का कुल योग कुल योग 500 है। एक विद्यार्थी प्रथम एवं द्वितीय एक विद्यार्थी की प्रथम एवं द्वितीय परीक्षा में वार्षिक परीक्षा में औसत क्रमशः 45 और 55 45% और 55% अंक प्राप्त हुए। आगे बोल रहा है 60% समग्र अंक, 60% कुल अंक, 60% कुल अंक प्राप्त करने के लिए तीसरी वार्षिक परीक्षा में उसे कितनी अंक प्राप्त करनी होगी। एक ही विद्यार्थी है, उसकी जो परीक्षाएं हैं 3 वार्षिक परीक्षाएं हो रही हैं। पहली में वो क्या कर रहा है, कुल मार्क्स, प्रत्येक का कुल मार्क्स है वार्षिक परीक्षाओं का 500 तीनों का। तो पहले में वो प्राप्त कर रहा है 45%, दूसरी वार्षिक परीक्षा में 55%। तो पूछ रहा है कि अगला जो तीसरी वार्षिक परीक्षा होने वाली है उसमें कितना अंक वो प्राप्त करे कि उसको कुल मिला के ओवरऑल 60% मार्क्स प्राप्त हो जाए। देखते हैं इसको। उससे प्रथम परीक्षा में प्राप्त मार्क्स कितना अंक प्राप्त हो रहा है, 500 का कुल एग्जाम है, 45% प्राप्त कर रहा है। 45/100 005 225 मार्क्स प्राप्त कर रहा है प्रथम में। द्वितीय परीक्षा में प्राप्त अंक ये भी 500 का है, 55% प्राप्त कर रहा है। अंक प्राप्त कर रहा है, लेकिन बोल रहा है कि ओवरऑल जो है कुल 60% मार्क्स प्राप्त होने चाहिए। तो तीनों जो एग्जामिनेशन है 500 मार्क्स के हैं, फुल मार्क्स के, तो तीनों मिला के कितने हो जाएंगे, टोटल 1500 मार्क्स के हो जाएंगे। तो 1500 मार्क्स में से पूछ रहा है कि इतना मार्क्स उन्होंने पा लिया है तो और शेष कितना मार्क्स लाना पड़ेगा। तो और कुल उसका कितना है, 60% लाने के लिए उसको टोटल है 500, तो 1500 का कुल मार्क्स हो जाएगा। और इसका उसे 60% प्राप्त करनी है। 2 0 से 2 0 15 6 90, यानी 900 अंक उसे कुल प्राप्त करनी है। 900 अंक प्राप्त करनी है,
लेकिन इस 900 अंक में से उन्होंने पाया कितना है, 225 और 275, यानी कितना पाया है उसने, अंक उसने पाया कितना है, 225 प्लस 275, यानी कि हो जाएगा आपको टोटल कितना अंक पाया है। वो अभी तक 2 परीक्षाओं में 500 अंक पाया है और पाना है उसको 3 परीक्षाओं में मिला के 900 अंक, तो उसे शेष और कितने अंक पाने रह गए हैं। तो तीसरी परीक्षा में अंक की आवश्यकता कितनी होगी, उसको पाया है, टोटल पाना है 900, पा लिया है दोनों मिला के 500, तो अब उसको और कितनी पाने होंगे, तो 500 में 900 माइनस 500 तीसरी परीक्षा में उसे 400 अंक पाना होगा, तब जाके कुल तीनों परीक्षाओं में मिला के वो 60% अंक प्राप्त करेगा। तो अभी आंसर हो जाएगा, उसको तृतीय परीक्षाओं में 400 अंक और पाना होगा। हुआ, इसी में आगे देखते हैं। इसी में आगे देखते हैं। एक बल्लेबाज का एक बल्लेबाज का 11 पारियों में रनों का कुछ औसत है, पारियों में रनों का कुछ औसत है, बोल रहा है कि 12वीं पारी में उसने 90 रन बनाए, 90 रन बनाए, जिसके फलस्वरूप रनों का औसत 5 कम हो गया, तो पूछ रहा है कि 12वीं पारी के बाद 12वीं पारी के बाद रनों का औसत 12वीं पारी के बाद रनों का औसत क्या होगा। एक बल्लेबाज है, वो 11 पारी में एक निश्चित औसत के हिसाब से रन बनाता है, औसत पता नहीं है। और क्या हो रहा, अगला 12वीं जब पारी खेलने जा रहा है तो 12वीं पारी में उसने 90 रन बना दे रहा है। तो उसकी जब 90 रन बना रहा है तो उसका परिणाम ये हो रहा है, जो उसका 11 पारी का औसत था वो औसत 5 कम हो जा रहा है। तो पूछ रहा है कि 12वीं पारी की, जब 12वीं पारी में 90 रन बना रहा है तो 12वीं पारी के बाद उसका जो रन का औसत है वो कितना होगा। देखते हैं इसको भी। 11 पारी में उसका औसत बल्लेबाज का पता नहीं है, मान लेते हैं, माना कि 11 पारियों में औसत रन कितना है, मान लेते हैं कुछ भी XYZ कुछ भी मान लीजिए जो मानना है। तो 11 पारी में उसने कुल कितना रन बनाया, 11 पारियों में
पारियों में कुल रन, 11 पारियों में कुल रन हो गया 11 इंटू एक्स, यानी 11x रन कुल बनाए उन्होंने 11 पारियों तक। 12वें पारी में क्या हो रहा है, जब 90 रन बना रहे हैं तो 11वें पारी में क्या टोटल रन बनाए 11x प्लस रन प्लस 12वें पारी में 19 रन। तो इससे क्या हो रहा है, कितना का है 12 का, तो बटा 12। इसका असर परिणाम क्या हो रहा है कि औसत 5 कम हो जा रहा है। तो औसत कितना था 11 पारी में x, तो x से जब 5 कम होगा तो x माइनस 5, यहां से x हल कर लीजिए तो 11 पारियों का औसत निकल जाएगा। हल करते हैं इसको, 11x प्लस 90, 12x माइनस 60, ये इधर जाएगा तो 12x माइनस 11x, ये इधर आएगा 90 प्लस 60, यानी x इक्वल टू 150। x का वैल्यू कितना आ गया 150 रन। मतलब 11वीं पारी तक उसका औसत कितना था रनों का 150, लेकिन पूछा जा रहा है कि 12वीं पारी के बाद रनों का औसत कितना है। तो 12वीं पारी में क्या हो रहा है, रन का औसत 5 जो है कम हो जा रहा है। मीन्स 11वीं पारी में अगर 150 है तो 12वीं पारी में औसत क्या होगा 5 कम हो जाएगा, तो 150 माइनस 5 यानी 145 हो जाएगा। मीन्स निकालिए यहाँ पर 12वीं पारी के बाद रनों का औसत क्या हो रहा है 5 कम हो रहा है, 150 11 पारी तक और 5 एक कम हो जा रहा है, मतलब 145 रन हो जाएगा आंसर। 12वीं पारी के बाद औसत कितना हो जाएगा रन 150 रन, सॉरी 145 रन